फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको अस्थमा के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगी। दोस्तों, अस्थमा के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन तो बहुत हैं, पर यह पेशेंट के सिम्टम पर डिपेंड करती है कि कौन सी मेडिसिन कब दी जाए। अगर किसी पेशेंट में ये सिम्टम है, जैसे कि सीने में जलन, दम घुटना, गरगराहट, पीठ में दर्द और तेज खांसी का होना जो आधी रात के बाद बढ़ जाती है, और थोड़ा सा काम करने पर सांस फूलना, तो दोस्तों उसके लिए आर्सेनिकम एल्बम 30 CH पोटेंसी की मेडिसिन ले सकते हैं। यह अस्थमा के लिए होम्योपैथी में सबसे अच्छी मेडिसिन मानी जाती है। इसको खाना खाने के पहले या बाद में कभी भी ले सकते हैं। इसको दिन में 3 बार 5 ड्रॉप ले सकते हैं। और अगर दोस्तों अस्थमा में कोई और सिम्टम होते हैं तो आप कमेंट करके मेडिसिन पूछ सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज